मैं इसको जी वापस एन पर कर रहा हूँ। देखिए मैंने इसको एन पर किया लेकिन यहाँ पर अभी डी पर, यहाँ पर अभी डी पर है, एन पर वापस नहीं गया। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त बिल्कुल हैरियत से होंगे और अपने तमाम नए अनमोल दोस्तों को अपने चैनल फॉल्ट कोड विद हमजा में वेलकम करता हूँ। ये जो आप गाड़ी देख रहे हैं ये मेरे पास लेक्सिस है IS 250 2007 मॉडल ये गाड़ी है। गाड़ी में एक फॉल्ट आ रहा है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग सा। गाड़ी को मैंने डायग्नोज किया हुआ था, सारा सामान आप देख रहे हैं दूसरी साइड से उतरा हुआ है। तो जो भी मैंने फॉल्ट ट्रेस किया सोचा आप दोस्तों के साथ भी शेयर करूँ। तो फॉल्ट ये है कि देखें ये गाड़ी के यहाँ पर मैं इसकी लाइट ऑफ करता हूँ। देखें स्विच ऑन है गाड़ी के इधर, मैं इसको पैडल प्रेस करूँगा, ये आप देख रहे हैं पैडल यहाँ से प्रेस कर रहा हूँ लेकिन यहाँ पर लाइट हमारी ग्रीन नहीं हो रही। अब जब तक लाइट ग्रीन नहीं होगी गाड़ी हमारी स्टार्ट नहीं होगी। गाड़ी का स्विच ऑन ऑफ हो रहा है, ये आप देखेंगे चेक इंजन लाइट है ऑन है, इसमें पी की लाइट ऑन है, ये आप देख रहे हैं ये पी की लाइट भी इसमें ऑन है लेकिन फिर भी मैं हमारी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। देखें मैं अब इसको ऑफ करता हूँ, ऑन करता हूँ। अभी मैंने ऑन किया, पैडल प्रेस करूँ, ये नीचे ब्रेक प्रेस करूँगा तो स्विच बंद नहीं हो रहा। देखें यानी कि सिग्नल जा रहा है लेकिन यहाँ पर ग्रीन नहीं हो रहा। तो क्या कहाँ प्रॉब्लम होती है इस तरह की मसाइल में आपने क्या क्या चीज़ें चेक करनी होती है जब आप किसी भी गाड़ी का, या लैंड क्रूज़र या कोई भी टोयोटा लेक्सस की गाड़ी जिनमें पुश बटन है उनमें क्या आपने चीज़ें चेक करनी है। सबसे पहले तो आपने इसमें एरर चेक करना है। देखें ECT में मैंने इसको स्कैन किया, मैं दोबारा आपको चेक करा देता हूँ। इंजन में इसमें एरर है, इंजन में इसके बैंक हीटर के ये कोड हैं ऑक्सीजन सेंसर के, लेकिन आप देखेंगे तो यहाँ पर हमारा ECT में हमारा एरर नहीं है। यहाँ पर फिर दोबारा आपको चेक कराता हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो सके। देखें एरर नहीं है इधर भी। अभी आपने करना क्या है, आपने जाना जी रीड डाटा स्ट्रीम में, यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर आपने नीचे आ जाना है जहाँ पर आपने कुछ चीज़ें सेलेक्ट करनी है। ये आप देखेंगे स्विच, ये शिफ्ट स्विच D है, N है, R है, P है, ये मैं इसको सेलेक्ट कर रहा हूँ। ये मैंने सेलेक्ट की शिफ्ट स्टेटस यानी कौन सा गेयर है, यहाँ से मैं उसे ओके करूँगा। ये देखेंगे जी अभी आप देखेंगे शिफ्ट स्टेटस है हमारा 1। अभी गाड़ी बंद है क्योंकि गाड़ी स्टार्ट नहीं है तो पहले गेयर में ही होगी ऑब्वियसली। आप देखेंगे तो यहाँ पर हमारी P जो है, P हमारी गाड़ी P पर है तो यहाँ पर हमारा P जो रेंज है वो ऑन है। आपने 1 बाई 1 चेक करना है। अब इसको आगे पीछे मूव करके ये देखें अभी P है तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा जी, मैं यहाँ पर इसको करूँगा जी R मैंने किया। यहाँ से देखेंगे तो R हमारा ऑन हो गया, R इधर से ऑन हो गया, रिवर्स कैमरा भी ऑन हो गया। अभी मैं करूँगा जी इसको N देखें मैंने इससे किया N किया तो N हमारा ऑन हो गया। ये देखें N ऑन हो गया, N ऑन हो गया लेकिन मैं फिर इसको प्रेस करूँगा, ये आप देख रहे हैं लेकिन यहाँ पर हमारी ग्रीन लाइट जो है वो नहीं है। ये आप देखें रेड लाइट है, ग्रीन लाइट नहीं है ये इधर। तो हमें ग्रीन लाइट चाहिए तब जाके हमारा जो स्टार्टिंग पोजीशन है वो ऑन होगी। यहाँ पे भी N है, यहाँ पर भी और करेंगे तो यहाँ पर N हमारा ऑन है, हमारा N यहाँ से ऑन है, इधर भी आप देख रहे हैं। अभी मैं इसको करूँगा जी D पर, ये भी मैंने इसको D पर किया तो यहाँ पर देखेंगे D स्टेटस जो है वो ऑन हो गया। अभी मैंने आपको चेक करा दिया कि D स्टेटस हमारा ऑन हो चुका है। अभी ये आप देखेंगे तो मैं इसको जी वापस N पर कर रहा हूँ। देखें मैंने इसको N पर किया लेकिन यहाँ पर अभी D पर, यहाँ पर अभी D पर है, N पर वापस नहीं गया। अभी मैं इसको देखें यहाँ पर करूँगा R पर, अभी इसको किया मैंने R पर, यहाँ पर देखेंगे जी हमारा N पर आ गया। यानी देखें फ़र्क कितना है, यहाँ पर R पर कर रहा हूँ लेकिन हमारा शो N पर हो रहा है, N पर। देखें यहाँ पर अभी N पर है। अब मैं करूँगा जी इसको प्रेस, अपना पैडल प्रेस करूँगा, या देखें पैडल में प्रेस कर रहा हूँ, यहाँ पर देखेंगे तो लाइट हमारी ग्रीन हो रही है। ये आप गौर करेंगे तो लाइट अब हमारी ग्रीन हो रही है। अभी मैं इसको सेल्फ लगाऊंगा जी तो गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी स्टार्ट हो गई है लेकिन गाड़ी पीछे जाने लगी थी क्योंकि R पर इधर है। मैं इसको जी P पर कर दूंगा। अब मसला इसमें आता है, कभी कभार आ जाता है इसके शिफ्टर में, इसकी शिफ्टर की सेटिंग भी अगर सही नहीं होगी तब भी मसला आ जाएगा, अगर शिफ्टर में प्रॉब्लम है तब भी मसला आ जाएगा। देखें अभी मैंने देखें इसको ऐसे दोबारा रिवर्स मैंने किया है, इसको P पर लेके गया हूँ तो अभी P की लाइट भी गायब हो गई है। देखें P की लाइट भी अभी नहीं आ रही। यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर हमारा कोई भी अभी स्विच जो है वो ऑन नहीं है, ना ही P का, ना ही N का, ना ही R का। तो प्रॉब्लम आपको मैंने चेक कराई है। अभी मैं इसको दोबारा रीड करूँगा, शायद इसमें एरर भी आ जाए। देखें अभी इसमें एरर नहीं आया लेकिन ये मैंने आपको चेक कराया कि इस तरह का इशू आ सकता है। अगर आपके साथ भी आए तो आपने इस तरीके से चेक करना है इसके पुश बटन को। तो ये चीज़ें मैंने आपको चेक कराई। एक बात और, एक चीज़ और, सबसे पहले जो आपने चीज़ चेक करनी है वो है जी इसका स्टॉप का स्विच।
सबसे पहले कोई भी चीज़ डायग्नोज करने से पहले आपने स्टॉप का स्विच चेक करना है कि आपका स्टॉप जो है वो काम कर रही है या नहीं कर रही। क्योंकि अगर स्टॉप ही काम नहीं करेगा, आपका जो पेडल है नीचे से वो काम ही नहीं करेगा, तो सिग्नल कैसे आगे जाएगा। तो आपने सबसे पहले देख लेना है कि यहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं, और पीछे यहाँ ब्रेक लगा के पीछे आप लाइटें भी इसकी चेक कर सकते हैं कि गाड़ी की लाइटें ब्रेक पर ऑन हो रही है या नहीं हो रही। तो यहाँ पर देखेंगे ये ऑफ है, प्रेस करूंगा तो ऑन है, यानी कि इसका पेडल भी बिल्कुल, ब्रेक का पेडल जो स्विच है वो भी बिल्कुल सही है, वो सिग्नल भी दे रहा है, ब्रेक का सिग्नल दे रहा है। ब्रेक का सिग्नल जो है वो सबसे पहले इसमें जाएगा, इसके स्टॉप जो पावर सोर्स ECU है जो कि पुश स्टार्ट का कंप्यूटर आता है उसमें जाता है, और उससे फिर आगे गाड़ी हमारी स्टार्ट होती है। तो इसकी वायरिंग मैंने ओपन की हुई है। तो वायरिंग का क्योंकि अभी प्रॉब्लम इसके शिफ्टर में है जिस वजह से इशू आ रहा है, तो वायरिंग में इसका इशू नहीं होता। तो मैंने आपको बस चेक करा दे कि इसमें मसला क्या आ रहा है। देखिए अभी हमारी पी की लाइट भी इधर नहीं आ रही। तो वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अगर आप चैनल पर पहली दफ़ा आए तो चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। सी यू, अल्लाह हाफिज़।